देखिए दोस्त, ये लड़की स्कूटी वाला को बोलता है, ओए ड्राइवर इधर सुन, तुम्हारा मालिक कहाँ है, बुला करे लाओ। तो ये बात सुनकर आदमी चौंक जाता है और बोलता है किससे मिलना है आपको। तो लड़की बोलती है तुम्हारा मालिक सुमित से, जाके बोल सोनी आई है। तो लड़का सुनकर खुश होकर बोलता है तुम बाहर क्यों हो, अंदर चलो। तभी लड़की उसे एक थप्पड़ मारती है और बोलती है तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम मुझे टच किया। तो लड़का बोलता है सोनी तुम मुझे थप्पड़ क्यों मारी। तभी लड़की की दोस्त बोलता है 2 कौड़ी के नौकर, तुम इसे टच कैसे किया। तभी सुमित बोलता है सोनी मैं ही सुमित हूँ जिससे तुम मिलने आई हो। तभी ये दोनों हंसने लगता है और सुमित का मजाक उड़ाने लगता है। फिर लड़की अपने पापा को कॉल करके ये सारा चीज के बारे बताता है। अब आगे क्या होगा, सच में इतनी बड़ी कंपनी का मालिक यही है या ये झूठ बोल रहा है, उसे देखने से पहले आज देखते हैं कितने लोग हिंदू हो। सिर्फ वही लोग वीडियो में लाइक और सब्सक्राइब करके साबित कर दो भारत में कितने हिंदू है। लड़की के पापा बोलता है बेटी वो अपना अमीरी दिखाता नहीं है। तभी लड़की की मुंह उदास हो जाती है, इसीलिए किसी का हुलिया देखना नहीं चाहिए।